Lilwin. Today we learn how to jackhammers. So आज हम सीखेंगे jackhammer कैसे होती है. ओके मैं लेसिस पा देता हूँ पहले, ठीक है. It sucks. Get down. Yo. So it's a first part of jackhammer. So मैं अभी दिखाता हूँ तुम्हें jackhammer होती कैसे है. So let's check. Yeah. Get on our position. Just spins. Yeah. So I teach you in 4 parts. That is turtle freeze, ठीक है, turtle spin, turtle hops, then jackhammer. मैंने jackhammer को 4 पार्ट्स में डिवाइड किया है. ये फर्स्ट पार्ट है जिसमें मैं अभी तुम्हें जस्ट होल्ड करना सिखाऊंगा. जस्ट होल्ड. ओके तो जस्ट jackhammer होल्ड. टर्टल होल्ड के लिए बस आपको बेसिकली करना क्या है, ये जो आपका स्टमक है उसके हैंड अपना यहाँ पे रखना है. यहाँ पे हैंड आएगा, ठीक है, होल्ड. यहाँ पे हैंड, ठीक है, दूसरा हाथ भी इधर. और हमेशा याद रखना जो आपकी टांगे हैं वो हमेशा ओपन रहेगी. ओके सो हैंड इधर, टांगे ओपन, ये ऐसे. ओके और जो दूसरा हाथ है उसको धीरे धीरे हटाने की कोशिश करना. ऐसे ऐसे, ये धीरे धीरे ऐसे. सो इसकी मैं आपको टिप्स देता हूँ कि जब भी आप मतलब टर्टल फ्रीज करोगे तो इसके लिए आपको अपनी बॉडी को थोड़ा सा ट्विस्ट करना. जो आपकी राइट लेग है उसको थोड़ा इस तरफ को फेंकना अपनी बैक साइड की, जिससे मतलब आपको पोजीशन मिले, होल्ड मिले. जैसे स्टेप, जो आप टांगे ओपन, फोल्ड, और जो किक है उसको थोड़ा इस तरफ, थोड़ी बॉडी ट्विस्ट, जिससे बॉडी जो है वो स्टेबल रहे. ओके सो पीस. वो